हाथरस मौसम की पहली ही बारिश में नगर पालिका की खुली पोल, जगह जगह नाले नालियां हुई चौक, जगह जगह हुआ जल भराव। हाथरस में एक ही बरसात में नगर पालिका की नाले नालियों की सफाई के दावों की खुली पोल। थोड़ी सी बरसात में शहर की कॉलोनियां, गलियां और सड़क बनी ताल तलैया। भारी जल भराव के चलते शहर के लोग घरों में हुए कैद या पानी से निकलने को हुए मजबूर। सदर कोतवाली भी पूर्व की तरह बनी तालाब। पुलिसकर्मियों के साथ साथ फरियादियों को हो रही परेशानी। लाखों रुपए हाथरस के ड्रेनेज सिस्टम पर खर्च कर चुकी है नगर पालिका, फिर भी जल भराव की समस्या से लोगों को नहीं मिली है निजात। जल भराव के चलते दैनिक पटरी ठेले वालों का हो जाता है हजारों रुपए का नुकसान।